हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है आपकी अपने चैनल हेल्ट टिप्स हिंदी में दोस्तों आज मैं आप सबके लिए एक बहुती महत्वपून टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं आप सबको बताने वाली हूँ एक बार में खोटों को इतना ज्यादा गुलावी कर देगा यह नुसका कि आप अंग्रेज से कम नहीं दिखेंगे आईए जानते हैं इसके बारे में आज का हमारा टॉपिक है ब्लैक लिप्स को पिंक करने के बारे में यह नुसका बहुती साधरन और बहुती सस्ता है और यह बहुती आसानी से आपके घर में ही मिल जाएगा इसके कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं है तो आप इसे बेफिक्र होके इस्तमाल कर सकते हैं इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए शहद हमें हाप चमच हनी लेना है दूसरी चीज है नारियल का तेल नारियल का तेल बहुत ही ठंडा होता है और इसमें विचमिन E और कुछ ऐसे भी विचमिन होते हैं प्रोटीन होते हैं जो हमारे होटों को नए स्कीन लाने में हेल्प करते हैं अंदर से स्कीन को मुश्राइज करते हैं और नैचुरल तरीके से हमारे होटों का कालापन दूर करते हैं इसके लिए आपको 8 से 10 बूंदे नारियल का तेल लेना है तीसरी चीज जो सबसे इंपोर्टेंट है इस नुसके में वो है जो आपके होटों को स्क्रब करने में मदद करेगा वो है छीनी आपको एक चुटकी छीनी लेना है अब इसे आप अच्छी तरह मिक्स कर ले जब यह अच्छी तरह मिक्स हो जाए इससे आप अपने होटों को स्क्रब करे यानि लिप्स पर लगा करके हलके हाथों से रब करे दो मिनट तक आपको इससे रब करना है लगातार मालिश करना है और इसके बाद आप किसी भी ठंडे पाने से अपने होटों को वाश कर ले ये आपको रेगुलर करना है आपको ये पहले इस्तमाल से ही रिजल्ट दे देगा और आप अपने काले पन को भी कम होता देख सकते है कुछ दिन के निरंतर उपयोग से आप अपने होटों के काले पन को हमेशा के लिए खत्म कर सकते है और पास सकते हैं गुलाबी होट आप चाहें तो इसे थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी बना कर आप अपने चहरे पर भी इस्तिमाल कर सकते हैं इसे आपके चहरे की रंगत भी निखर जाएगी उमीद करती हूं दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कामेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परिशानी का हल ढोन रहे हैं तो आप हमें कामेंट बॉक्स पर कामेंट कर सकते हैं दोस्तो हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरे लूप चारों के साथ जिससे आप अपनी परिशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें, हेल्थी रहें, खुश रहें थेंक्यू